आज क्या हम पढ़ेंगे? सी, साउंड ऑफ सी। इससे पहले हमने पढ़ा साउंड ऑफ ए। ए का साउंड क्या होगा? चलो रिपीट करते हैं। ए का साउंड होगा ए, ए, एप्पल। वेरी गुड। नेक्स्ट हमने क्या पढ़ा था? बी। रिपीट करेंगे। बी का साउंड ब, बी का बॉल। वेरी गुड। चलिए अब न्यू स्टार्ट करते हैं। आज का साउंड है सी। व्हाट इज द साउंड ऑफ सी? सी का साउंड बहुत से बच्चे बहुत कंफ्यूज होते हैं। उन्हें लगता है कि सी का साउंड जो है वो है स, पर इसका साउंड स नहीं होता है। इसका साउंड होता है क। सी का साउंड है क। सी क, सी क। लेट्स से कैट। व्हाट इज दिस? कैट। सी क कैट, सी क कैट। लेट्स से इट विद मी। सी क कैट, सी क कैट। नेक्स्ट cake. Wow, yummy cake. Let's say C का cake, C का cake. चलो नेक्स्ट पे आते हैं। अब थर्ड वाला क्या है हमारा? cat. Wow, nice. Let's say it with me. C का cat, C का cat. Very good. Next card. C का card. Wow, very nice. C का car. Let's say it with me. C का car. Repeat करेंगे। C का cat, C का cake, C का cat, C का car. Very good. आप सभी को अगर मेरी वीडियोस अच्छी लगे, पसंद आए, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और हाँ, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। थैंक यू।